मेरे चिरमिरी वासियों को मेरा नमस्कार, सत श्री अकाल, जय हिंद। और मैं जट बघेल आपके लिए एक नए स्नैक लेके आया हूँ, जिसको हमने आज सरभोका में करीब 5 बजे एक घर में जाके रेस्क्यू किया। ये कोबरा स्नैक है, जिसको भारतीय नाग भी बोलते हैं। इसका इंग्लिश में नाम है स्पेक्टिकल कोबरा। स्पेक्टिकल, इसके जो पीछे चश्मे के आकार का जो चिन्ह रहता है उसको स्पेक्टिकल बोलते हैं। तो मैं इसको आप लोग को दिखाता हूँ। चालू करो, चालू करो, स्टार्ट। ये स्नैक न्यूरोटॉक्सिन को छोड़ता है और ये काफ़ी घातक स्नैक होते हैं, जो एक बार काट देने से 60 मिलीग्राम तक अपने शरीर इंसान के शरीर में जहर अपना छोड़ देता है। ये सांप काफ़ी डेंजर है। मेरी ग्रामीणों से गुजारिश है, अभी खेती का सीज़न है, तो ऐसे सांप कभी भी कहीं पे भी मिल जाते हैं। ये सांप न्यूरोटॉक्सिन को छोड़ता है और ये काफ़ी जहरीला होता है। ये अभी करीबन 1 मीटर का, ये 2 साल का बच्चा है। इसे हम लोग नेचर में घूमते रहने के लिए छोड़ देते हैं, ताकि घर की आबादी से, इंसानी आबादी से दूर रहे। ये अक्सर हमारे घरों में चूहे, मेंढक जैसे छोटे छोटे जीव जंतुओं को खाने के लिए घर में घुस जाते हैं। इनका मुख्य आहार ही ये चूहे, मेंढक, ऐसे चीज़ को ये खाता है। तो इसको हम लोग अभी प्राकृतिक में हमेशा हमेशा के लिए रिलीज कर देते हैं। तो थैंक्स। यही छोड़ देंगे क्या? हाँ। मेरे चिरमिरी वासियों से हाथ जोड़ के एक निवेदन है। आज मैं सुबह न्यूज़ देख रहा था, उसमें हमारे प्रधानमंत्री जी काफ़ी चिंतित दिखाई दिए कि कोरोना काल है, इसमें काफ़ी सारे भीड़ भाड़ बढ़ रहे हैं, इससे हमारे समाज को काफ़ी प्रभाव पड़ता है इससे। इसलिए आप मास्क का इस्तेमाल करें और 2 गज की दूरी अभी भी कोरोना काल में बना के रखें। ये मास्क हमारे मुंह के दुर्गंध या फिर ऐसा कीटाणुओं को रोकता है, जिससे हमारे से दूसरे को फैलने से रोकता है। तो ये सेफ्टी आप ज़रूर ध्यान दें। धन्यवाद।